बह गए। हाँ, वो खतरनाक है भाई, उसका सैलाब देखो, जैसे जैसे बरसात में भी नहीं कहीं, तो बहुत क्यूबी पानी रखा कहीं इकट्ठा। क्या लगता है, जेपी डैम? ओह माय गॉड, बद्रीनाथ हाईवे एकदम बंद। खतरनाक भाई, वो तो एकदम इकट्ठा किया हुआ पूरा पानी आ गया, पता नहीं कितना क्यूबी है वो, भगवान जाने।